हमने क्या देखा, न्याय वैशेषिका एंड देन सांख्य एंड देयर आफ्टर आई टॉक्ड अबाउट योग पूर्व मीमांसा एंड विच मीमांसा अनुशु एंड सांख्य दर्शना लर्न बाय होम बुद्धा इट हैज बीन लर्न बाय होम एंड हु टॉट अलार कलाम हु टॉट एंड मैंने क्या बताया था व्हाट इज दैट सांख्य दर्शना इट इज एन अ गेटिंग राइट ऑफ फिजिकल पेन एंड मेंटल पेन अंडरस्टूड इट सो आई से दैट लेट्स सी न्याय न्याय क्या है न्याय कौन अच्छा देगा बताओ हु विल गिव द न्याय बेटर गौतम बुद्ध ही विल द जज यस और नॉट हु विल गिव द बेस्ट न्याय यस हु विल गौतम एंड देन आई से दैट इट इज एन लॉजिकल क्वेस्ट व्हाट इज एन न्याय न्याय में ऑलवेज देयर इज एन क्वेश्चन अराइजेस यस और नॉट व्हाई ही हैज बीन पनिश्ड सो इट शुड बी इफ इट हैज बीन पनिश्ड इट शुड बी ऑलवेज एन आंसर विल बी इन द फॉर्म ऑफ व्हाट Logical. So the Nyaya is so much, it is required for the logical quest. So it is, and I said that, logical quest for God. Nyaya. And those who are giving the Nyaya, supposed to be, what is the Nyaya? God. That time, because he is going to determine the life for God. It takes that material power, Maya, with the help of God. It takes that the material power, Who is the material power? Who is the material power? Materialistic power? With the help of? तो आपको God ने क्या दिया आपको? माया दिया. Material power दिया. Yes or not? Money, power, something, something. और इसी के बीच में ये tussle है. It tells us there is a tussle between material power that has been given by the God and another side I said that न्याया. There is always a न्याय which पहले सबसे ज्यादा न्याय किसको मिलता था हमेशा आप भी जानते न्याय हु इज एबल टू गेट राइट नाउ एंड देन इफ विल गो व्हाट इज इन 2000 एंड 4000 इयर्स अगो आल्सो हु इज एबल टू गेट हु हैज अ पावर मटेरियल पावर सो देयर इज ऑलवेज अ टसल बिटवीन हु गॉड हु वांट्स जस्टिस एंड देन गॉड हैज गिवन अस व्हाट मटेरियल पावर माया अंडरस्टूड तो माया दिखा दो लोगों का सारा कुछ हो जाता है So it tells that the material power Maya with the help of God means if you have to give the best Nyaya, justice, to isko side mein karna hoga and then you have to give then and logically you have to give the justice. So there is a tussle between, I said that, Nyaya and material power. So always this is talking about aur jab ye bataya jata hai, then how can you give the best justice? When there will be several story in the, I said that in the Nyaya and in this one, it has been said like that, This has been done by this person and on the basis of that judge has given this justice proved to be wrong. तो लोगों को समझ में आ जाएगा जो न्याय की बुक पढ़ेगा he can be able to understand okay I should not do this I can be influenced by this kind of maya I can be influenced by this kind of maya so I said that again it is a logical quest for God and it tells us that what is a material power maya with the help of God समझ में आ गया न्याय Who has given? Who can give the best Nyaya? Gautam. Next, Vaisheshika. And Vaisheshi log kahan pahunch sakte hain? Canada. And Canada pahunch ke receive happiness? Yes or not? They receive? What they receive? Happiness. In this life. India mein rehkar happiness nahi mil raha hai, kahan pahunch rahe hain? In the over the future, possibility is there. Canada name will get changed. It will become Punjab Canada. It will become PM and everyone will be what? नहीं पनाडा नहीं होगा चलो आपकी मर्जी आप जो बना लो So, I said that it aims to receive happiness in this life and finally ultimate liberation through the attachment of true knowledge of the You know that what he found, Buddha found when he was moving, he got married at the age of 16 with a wife, Yasodhara. At the age of 16. And by reaching, in the next 13 years, he got a child, his name was Rahul. His name was?
and he was not able to get the happiness. He is not able to receive the happiness. Then he thought, what should be there? The ones he was calling, then he found an old man. Understood? Then he found a person, sick man. And then he found a dead body. And then he found a monk. There is a problem. What is the happiness? How can I be able to get the happiness? Then he moved within a horse, and its name was a Chenna. And then after that, Chenna ko choda aur life ko bhi piche chod diya. And he moved at the age of 29, and the next 7 years he achieved below Bodhi tree, which Nirvana. And then true knowledge, because of the, I said that ultimate liberation through the attachment of divine. Ultimate liberation through the attachment, kiske hona chahiye? True knowledge of the, and he did this. Tinhone kis chish ko follow kiya? Yes, tell me. Buddha has followed which one? Vidya has followed? Yes. Ye kab aaya tha? 6th century BC mein. I am telling you, and Buddha was practicing in the 5th century BC. Yes or no? So he understood Vaisheshika, and on the basis of Vaisheshika, he said that I want to receive happiness, and then happiness can be possible in this life when I'll go for what is enough? Finding out true knowledge of the divine. Then he can be, he attached himself with the true knowledge and the liberation, all problem liberation. Understood it? Then Sankhya. और उन्होंने पहले ही सांख्य किससे सीखा था? विद विच गुरु? बुद्ध हैज विच गुरु? अलार कलाम. सो मेनी टाइम्स कल से ही बोल रहा हूं, पहले भी मैंने बोला इन द आर्ट एंड कल्चर, अलार कलाम. यस, एंड विच दर्शना ही लर्न? सांख्य दर्शना. एंड एक्सप्लेन दैट द एम ऑफ सांख्य इज टू एलिमिनेट ऑल काइंड्स ऑफ फिजिकल एंड देन रिसीव लिबरेशन. एंड द रिसीव लिबरेशन कैसे होगा? तब लिबरेशन मिलेगा. एंड देन आई सेड दैट लिबरेशन थ्रू द अटैचमेंट टू द ट्रू नॉलेज. आई सेड दैट अटैचमेंट टू द ट्रू नॉलेज ऑफ, जिसका मतलब व्हेन ही डिड लर्न सांख्य दर्शना, ही इटसेल्फ गॉट व्हाट? वैशेषिका. धीरे धीरे सीख गए कि मुझे हाउ टू लिबरेट माई सेल्फ. यस आर नॉट? तो लिबरेशन फर्स्ट मुझे क्या करना है? लिबरेशन फ्रॉम फिजिकल पेन एंड, और जैसे ही आई लर्न द फिजिकल पेन एंड मेंटल पेन, देन आई विल कम इन टू वट इज ना, एंड देन आई स्टार्ट गेटिंग द ट्रू नॉलेज. एंड देन समझ में आ गया. सो हु हैज गिवन वैशेषिका? हु हैज गिवन वैशेषिका? कनाडा. वैसे ही लोग सीखते, मतलब कहां चले जाते हैं? कनाडा. एंड देन हमने क्या बोला? रिसीव हैप्पीनेस इन दिस लाइफ, एंड इट कैन बी पॉसिबल लिबरेशन थ्रू अटैचमेंट विद द true knowledge of divine. And then I said that another thing, I said that Sankhya, and Sankhya was given by Kapila, and then it has been, it is talking about you can be liberation, you can be able to achieve and all, you have to liberation from physical pain and mental pain. Understood? And then you can receive the liberation. Samajh mein aa gaya ye teenon cheeze? फर्स्ट तो न्याय बोलता है कि इट इज इन अ लॉजिकल क्वेस्ट फॉर द गॉड, एंड इट इज इन अ टसल बिटवीन यस मेटेरियल पावर ऑफ द माया विच हैज बीन इटसेल्फ गिवन बाय द गॉड, एंड देयर इज अनदर, वी आर आल्सो द गॉड पीपल, एंड देन वी हैव आल्सो गॉट द लॉजिकल क्वेस्ट, एंड इज इन अ टसल बिटवीन दिस. नेक्स्ट वर आई सेड दैट योगा, एंड योग के लिए तो आप लोगों को पता ही है, हिंदुस्तान में वैसे भी इट बिकम सो मच फेमस. And you can easily remember who has given Patanjali. And then it has 4 chapters and accept the kinds of evidence for determining the aim of life. Aapka life ka aim kya hai? Yoga. And yoga matlab maine kya bola tha? Yoga matlab ye nahi ki aise karo, and then do this. This is not, it is an exercise. Yoga means connecting yourself with the plus God. Yes? And then 4 chapters and accept 3 kinds of evidences for the determining the, jab aap yoga karte hain, then it helps you to, what is it, determine the your aims of your life.
who gives us? तो कहीं ना कहीं मिस्टर आई सेड दैट उन्होंने बुद्धा ने कहीं ना कहीं इस चीज को किया होगा. और जो भी डिटर्मिनेशन एंड मेडिटेशन करता है इट मीन्स इट इज ट्राइंग टू डू योगा. आप लोग भी लाइफ में कभी ना कभी किया होगा, चलो शांत हो जाओ, क्लोज योर आईज एंड देन एवरीबडी डज दैट. और कहीं ना कहीं तो एक योगा ट्राई किया होगा. कितने देर तक का योगा हुआ होगा आई डोंट नो. सो आई सेड दैट क्लियर. नेक्स्ट वन आई सेड दैट पूर्व मीमांसा क्लियर है. योगा व्हाट इज द मीनिंग ऑफ योगा? इट इज आई सेड दैट गिवन बाय पतंजलि एंड देन ही ट्राई टू गिव यू डिटरमाइन योर एम ऑफ लाइफ. यस आर ना योगा. एंड देन आई टॉक्ड अबाउट पूर्व मीमांसा. It is given by Gemini. Yes or not? आजकल लोग वेस्ट वाले खा रहे हैं, नहीं खा रहे हैं, पूर्व वाले जो है ना वो जैम खाने लग गए. Means life become jam. Yes or not? And really it happens. Earlier the wife used to give you roti, parathas and all. And now bread is there and now this is jam. So easy to make it. Yes or no? So easy to make it. The life becomes so. So, पूर्व में क्या हो रहा है? इन द ईस्टर्न कंट्रीज व्हाट इज हैपनिंग? यस, जैम खिलाया जा रहा है, जैमिनी. यस, पूर्व मीमांसा. एंड देन आई सेड दैट इट इज अ कंडेंस्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ वेरी थिंग. तो फिर जैम कैसा रहता है? यस, टेल मी, जैम कैसा होता है? कंडेंस्ड. सो वैदिक थिंग जितना भी है उसका क्या किया गया है? फिलोसफी है ना. पूर्व मीमांसा एंड उत्तर मीमांसा इज व्हाट इज ना फिलोसफी. सो पूरी वैदिक थीम को क्या किया है? कंडेंस्ड एक्सप्लेनेशन. कैन यू रिमेंबर? पूर्व मीमांसा इज ना कंडेंस्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ वैदिक थीम, कंडेंस्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ सिंपल. एंड देन सेम टाइम द क्लासिफिकेशन ऑफ इट्स इशू, डिफरेंट डिफरेंट इशूज को लिया, ऋग्वेद एंड डिफरेंट डिफरेंट इशूज को डिवाइड किया एंड दिस वन इस इशू का ये एक्सप्लेनेशन है. So condensed explanation of different Vedic themes. Understood it? Uttar Mimansa. According to it is also अब यहां पर अब Vedas को finish किया जा रहा है. ऐसा यहां पर भी feeling हो रहा है कि Veda is going to finish. So it is also Uttar Mimansa is supposed to be also what? And one it is in a main Veda. It is in a which Veda? That is in a main Veda and it is in a subsidies Veda. And in this one, who is the Vedanta? Uttar Mimansa. Supposed to be who? And then I said, Maharishi Vyasa. One sutra is there, Brahma Sutra. Which I said that? Aapko thodi der pehle maine Brahma samjhaya tha in the Upanishad. And Brahma said that is in a summary of philosophy. Is the true knowledge of the world. The philosophy. Summary of philosophy. एंड ब्रह्म सूत्र कैसे ले सकते हो जब तक आपको डिजायर नहीं होगा कि आई हैव टू अंडरस्टैंड द ट्रू नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड. यू कांट गेट दिस ब्रह्म सूत्र एंड फॉर दैट यू हैव टू लीव एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड. आई सेड दैट इट एक्सप्लेन द ब्रह्म सूत्र विच आई सेड दैट उत्तर मीमांसा एक्सप्लेन द ब्रह्म सूत्र फॉर दैट पर्सन हु हैज अ रियल डीप डिजायर टू नो गॉड. एंड ट्रू लिबरेशन कुड ओनली बी अटेंड बाई लविंगली सरेंडरिंग टू हिम. मतलब सब कुछ छोड़ दो एंड देन सरेंडर करो देन यू विल बी एबल टू गेट द. आप कभी कभी देखोगे इन द वर्ल्ड इज इन अ मंदिर, इन द वर्ल्ड इज इन सिंबल गुरुद्वारा एवरीवेयर. समटाइम देखो वो पूरी लाइफ को छोड़कर वहां पे काम कर रहा है लेकिन ही इज वेरी मच हैप्पी, लविंगली सरेंडर्ड हिमसेल्फ. यस आर नॉट? एंड ही फाइंडिंग हिमसेल्फ दैट थोड़ा सा क्या हो रहा है, फिजिकल पेन मेंटल पेन तो कम हो गया. मेरे बच्चों को ये करना है वो करना है, ले भाई घर रात में सो भी तो यही सोच के सो, मॉर्निंग में उठो तो सडनली द थिंग्स स्टार्टेड कमिंग टू लाइफ. सो इट इज सो मच ऑफ मेंटल पेन एट द सेम टाइम फिजिकल पेन. अभी भी आप लोग उसी से गुजर रहे हो और कोई लोग इंजॉय कर रहा होगा तो ही इज रियली इन अ गुड पोर्शन. दिस लाइफ को इंजॉय करो, इट इज नॉट थिंकिंग अबाउट गेटिंग द सिलेक्शन, इंजॉय दिस लाइफ एंड देन एग्जाम का जो पैटर्न है उसको फॉलो करो. हमेशा किसी चीज का क्या होता है, एक फिक्स्ड पैटर्न, फॉलो इट. कई लोगों को फिक्स पैटर्न ही नहीं पता नहीं रहता, चलो ट्राई करके घुस जाओ. सॉरी, एंट्री समझ में आ गया. सो विच आर द सिक्स ऑर्थोडॉक्स स्कूल ऑफ इंडियन फिलोसफी? न्याय, वैशेषिका, सांख्य, योगा, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा. आज पूरी क्लियर हो चुका होगा व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इट. सो न्याय का मतलब क्या है?
आई सेड दैट इट इज एन व्हाट टसल बिटवीन गॉड एंड माया एंड इट हैज बीन लॉजिकल क्वेस्ट फॉर गॉड अंडरस्टूड एंड हु हैज गिवन दिस न्याय गौतम बुद्ध बुद्ध नहीं दिया है बट याद कराने के लिए गौतम देयर आफ्टर आई सेड दैट वैसेसिका कनाडा और किस लिए चला जाते हैं कनाडा टू रिसीव हैप्पीनेस बट अल्टीमेट हैप्पीनेस कैन बी व्हाट इज ना ट्रू नॉलेज फॉर द अटैचमेंट थ्रू द अटैचमेंट टू ट्रू नॉलेज फॉर डिवाइन देन यू कैन बी गेट व्हाट इज ना देन तो आपके उसके लिए क्या होना चाहिए लिबरेशन फॉर द अटैचमेंट टू ट्रू नॉलेज ऑफ द डिवाइन एंड नेक्स्ट वन आई सेड दैट सांख्य एंड सांख्य दर्शन इट इज गिवन बाई कपिल देव एंड देन यू कैन रिमेंबर लाइक आई सेड दैट यस टेल मी यस सांख्य क्या है इट इज ना मेंटल पेन एंड एलिमिनेशन ऑफ मेंटल पेन एंड और इसके लिए लिबरेशन इसका मतलब कि वैशेषिका एंड सांख्य इज वेरी मच इंपॉर्टेंट और इससे इंपॉर्टेंट एक और चीज है जो आपको करना है तो बुद्धा हैज डन नेक्स्ट इज योगा एंड योगा हैज गिवन बुद्धा टू डिटरमाइन व्हाट ही वांट्स इन हिज लाइफ यस आर नॉट तो योग